இதப்புறம் ஆதாராக பத்தாதிகரணம். அத்த விஷய வாக்கியம் பத்தது ஆதாரம் ஆதாரயதி, ஆதாரம் ஆதாரயதி இது தசபூர்ணவாசகரணே ஸ்தூயத்தை. அக்னிஹோத்திரம் ஜோதி இத்தபி ஸ்தூயத்தை. அக்னிஹோத்திரம் ஜோதி வாக்கியம் பிரசமகாண்டே வர்த்தது. தசபூர்ணவாசகரணே நாஸ்தி தத்ர உபயத்திராக விசாரம் கிரியத்தை. பூர்வவத் வாக்கியபேதஸ்து தூஷகத்துவ அபாவா நிபத்திரஸ்தி. பூர்வம் தூ வாக்கியபேதாக தூஷகா இத்துத்தம். ஏக வாக்கியத்துவம் சம்பவத்து சேர் வாக்கியபேதாக நகர்த்தவியா இது. அத்தது வாக்கியபேதாக தூஷகா நபவதி உத்தராயி சேர் பூர்வம் தாவது வாக்கியபேதாக தூஷகா இத்துத்தம். அத்தது வாக்கியபேதாக தூஷகா நபவதி குத இச்சேத் அந்யகத்தில் நாஸ்தி. எத்தனை வாக்கியபேதாக சம்பவத்தை சுவீகர்த்தவியமே வர்த்தது. தரி ரிஜு ஆதாரயதி சம்ஸ்கிருதம் ஆதாரயதி இது வாக்கீ விஹிதானி ஆதார கர்மாணி ஆதாரம் ஆதாரயதி இத்தேன அனுஜ்யந்தே. தத்னா ஜோதி வயசா ஜோதி இத்தியாதி வாக்கிய விஹிதானி ஹோம கர்மாணி அக்னிஹோத்திரம் ஜோதி இத்தேன அனுமதித்தே யோகம் சமுதாய அனுவாதி தத்னாஜுகோதி தஸ்தி தத்தி மாத்திரம் விதீயத்தை. பயசாஜுகோதி இது வாக்கியமஸ்தி தத்ர பயோ மாத்திரம் விதீயத்தை இது வக்தும் அசக்யதே. குத கேவலஸ்ய தத்ன கேவலஸ்ய பயசா விதானேனக்கும் பிரயோஜனம். அத தத்விசிஷ்டம் கர்ம விதீயத்தை பயோவிசிஷ்டம் கர்ம விதீயத்தை ரூபாபாவா பேதக பிரமாணாபாவாச்ச அக்னிஹோத்திர வாக்கியே ஆதார வாக்கியே ஆதார வாக்கியே வா ந கர்மாந்தரம் தத்வதி தத்னா ஜுகோதி தத்ர தத்விசிஷ்ட கர்ம விஹிதம். பயசா ஜுகோதி தத்ர பயோவிசிஷ்ட கர்ம விஹிதம். அக்னிஹோத்திரம் ஜுகோதி தத்ர கர்ம விதீயத்தை வக்தும் அசக்யதே. குத தி ரூபம் தி இது எது ரூபம் குண கர்மாந்தரே விநியுக்த. ததி விசிஷ்டம் அந்யத் கர்ம பயோ விசிஷ்டம் அந்யத் கர்ம அக்னிஹோத்திரம் ஜுஹோதி இது வாக்கியன ஏழு உபயாதிரிக்தம் கர்ம உச்சதே இது வக்தும் அசக்யதே. உச்சதே சே அஸ்ய ரூபம் கிம் இது பிரச்சனா பவதி. திரவியம் தேவதா ச ரூபம் கர்மணா ததி ரூபம் பயோ ரூபம் இது வக்தும் அசக்யதே. இதம் வயமபி அந்யத்ர இதானே ரூபத்வேன அன்வித்தம். அக்னிஹோத்திர ஹோம விஜயத்தை இச்சே அத்திரிக்தாக தரி ரூபம் நாஸ்தி. தரி பயோ ஹோமஸ்ய ததி ஹோமஸ்ய ச அக்னிஹோத்திரம் ஜுஹோதி இத்தேன அனுவாத தசைவ சம்ஸ்கிருதமாகாரயதி சம்ஸ்கிருதமாகாரயதி இது ரிஜுத்வாதி விசிஷ்ட ஆதாரஸ்ய தத்ர தத்ர பிராப்தத்வாத் ரூப ஆராபக பவதி ஆகாரம் ஆகாரயதி இத்யத்ர பிருதக் கர்ம வினானே இது கிருத்வா ஆகாரம் ஆகாரயதி இது வாக்கியம் ரிஜுமாகாரயதி சம்ஸ்கிருதமாகாரயதி இத்தேன வாக்கியன உத்தாரணம் ஆகார கர்ம கர்மணாம் அனுவாத இத்துச்சது. அனுவாதம் கிமர்த்தம் கிரியதே சமுதாய சித்தியர்த்தம் இது சமுதாய சித்தியா கிம் பிரயோஜனம் இது சே பயோஹோமஸ்ய நதிஹோமஸ்ய அக்னிஹோத்திரம் சம்ஜானம் கிரியதே சேத் அக்னிஹோத்திரம் ஜுஹுயாத் சொர்க்காம இத்தியத்திர சொர்க்க சம்பந்த ஏதேஷாம் சர்வேஷாமே பவிஷ்யதி. யதி யதி
तथा बोध्यते तरी अग्निदेवत्य होमस्यैव परसंबंधस्य अग्निहोत्रं जो होती वाक्यं वर्तते अग्निहोत्रं जो होती जुहुयात् स्वर्गकामा इति वाक्यांतरं वर्तते स्वर्ग संबंध अग्निहोत्र होमस्य भवति यदि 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 भवान् तत्र एतेषां होमानां अग्निहोत्रम् इति संज्ञां न प्रापयति तर्हि किं भवति एतेषां सर्वेषां होमानां स्वर्गसम्बन्धः न लभ्यते कुतः अग्निदेवत्यामेव होमानां स्वर्गसम्बन्धः भविष्यति अग्निहोत्रं जुहुयात् स्वर्गकामः इति वाक्यमस्ति तत्र अग्निहोत्रशब्दः यदि समुदायपरः न भवति तर्हि अग्नि इति शब्दस्य अत्र विद्यमानत्वात् अग्निसम्बन्धि होमः एव फलाय भविष्यति अनग्निदेवत्य होमस्य फलसम्बन्धः न भविष्यति अस्माकं मते तावत् सर्वेषामेव होमानाम् अग्निहोत्र शब्देन ग्रहणम् इति स्थीयते अत्र कश्चित् प्रश्नः स्यात् तत्र अनग्निदेवस्य होमः कः भवति इति तत्र बहवः होमाः पठिताः दर्विहोमाः इति नाम तत्र मषट्काररहिताः होमाः दर्विहोमाः इति कथ्यन्ते तेषु होमेषु सर्वत्र अग्निः देवता इति नास्ति एवमेव आधारवाक्येऽपि समुदाय अनुवादः कृतः वर्तते तस्य प्रयोजनं तावत् वाद्यकारेण एकरूपम् उक्तम् एतैस्तु अन्यथा उच्यते तत्र एकं प्रयोजनं पश्यामः इन्द्र ऊर्ध्वोध्वर इति आधारमाधारयति इति वाक्यं प्रसिद्धमस्ति तत्र आधारवाक्ये समुदाय अनुवादेन किं भवति इन्द्र ऊर्ध्वोध्वर इति आधारमाधारयति इति वाक्यमस्ति तत्र इन्द्र ऊर्ध्वः अध्वरः इति छेदः ऊर्ध्वत्वं तत्र उक्तमस्ति ऊर्ध्वत्वगुणविशिष्टम् कर्म यत्र भवति तत्रैव अयम् आधारः इति न मन्तव्यम् यदि आधारवाक्यम् समुदाय अनुवादकम् न भवति यदि आधारवाक्यम् समुदाय अनुवादकम् न भवति तर्हि आधार इन्द्रमूर्ध्वोत्र इति आधारम् आधारयति इत्यत्र आधारशब्देन सर्वेषाम् आधाराणाम् ग्रहणम् न स्यात् इति यदि ऋजुमाधारयति संस्कृतमाधारयति इति सर्वेषाम् समुदायः आधारशब्देन स्वीक्रियते तर्हि को लाभः इति चेत् तत्र सम्प्रतिबन्धदेवतातत्त्वेन योगपद्यम् सिद्ध्यति सर्वेषाम् आधाराणाम् इन्द्रः देवता भवति इति कृत्वा सम्प्रतिबन्धदेवतातत्त्वम् सम्प्रतिबन्धदेवतातत्त्वम् नाम अनेकेषाम् कर्मणाम् एकदेवतातत्त्वम् इति भवति तर्हि त्यागः एकदा भवति ऐन्द्रम् दधि इति एको यागः ऐन्द्रम् पयः इति अपरो यागः तत्र यागकरणकाले
त्यागः सकृदेव क्रियते योगबन्धेन क्रियते यतः इन्द्रस्य देवतायाः उभयत्र एकत्वात् एकदेवतातत्त्वं तावत् सम्प्रतिबन्धदेवतातत्त्वशब्देन व्यवह्रियते अस्मिन् शास्त्रे सम्प्रतिबन्धदेवतातत्त्वात् इन्द्रदेवतातत्त्वात् सर्वेषाम् अहङ्काराणां योगबन्ध्यं प्रयोजनं भवति इति वदति तत्र समुदाय अनुवादप्रयोजनं तु तत्र योगबद्धसिद्धिरेव सर्वेषाम् आधाराणाम् इन्द्रदेवतात्वसिद्धिपूर्वक यागरूपतासिद्धिः इति एवं प्रयोजनम् इन्द्रदेवता आकारेण योगबद्धसिद्धिमात्रं वा प्रयोजनम् इति प्रभावल्यां लिखितमस्ति तत्र सम्प्रतिबन्धदेवतातत्वात् सर्वेषाम् आकाराणां योगदनुष्ठानम् इति यावत् तत्र प्रश्नः क्रियते दधा योगति पयसा योगति तत् देवताः चेत् देवता समुदाय अनुवादबलेन एकप्रयोगमिति परिग्रह अवगते इति समाधानम् तद्धनयोगति पयसा योगति इत्यादिकं पृथक् पृथक् कर्म एतेषाम् कर्मणाम् अग्निहोत्रम् जुहोति इत्यनेन अनुवादः कृतः समुदाय अनुवादः कृतः समुदाय अनुवादेन किम् लब्धम् इति चेत् एकप्रयोगविधिपरिग्रहो लब्धः एकप्रयोगविधिपरिग्रहः लब्धः कोऽर्थः इति चेत् पूर्णमासी यजते अमावास्यां यजते इत्यत्र समुदायानुवादः कृतः समुदायानुवादेन किं लब्धम् त्रयाणाम् इष्टी तृतॄणाम् इष्टीनाम् एक एव प्रयोगः तेन किम् तेन को लाभः तत्र त्रयाणामपि यागानां कृते प्रयागानुयाजादिकं सकृदेव कर्तव्यं तत्रया कर्तव्यम् इति लाभः तद्वत् अत्रापि समुदाय अनुवादबलेन एकप्रयोगविधिपरिग्रहो लब्धः तेन सकृदनुष्ठानं लब्धम् सकृदनुष्ठानं लब्धम् चेत् तत्र अग्निदेवत्यहोमः यः वर्तते तस्मिन् होमे या अग्निदेवता सा दध्यादिहोमे उपकारिणी भवति प्रसङ्गः इत्युच्यते अन्यतः उपकारलाभप्रयुक्त अननुष्ठानम् प्रसङ्गः अन्यतः उपकारलाभप्रयुक्त अननुष्ठानम् प्रसङ्गः तत्र अग्निदेवत्याः होमाः वर्तन्ते तेषु होमेषु अग्निः देवता तैर्होमैस्तः दधिहोमः पयोहोमश्च क्रियते अत्र देवता तु नोक्ता पूर्वश्रीमते तर्हि तैः तेषाम् होमानाम् या देवता अग्निः सा देवता अत्रापि उपकरोति इति अग्न्यादि होमान्तभूतदेवतायाः प्रसङ्गेन दध्यादि होमोपकारकोपत्ते इत्युच्यते इति प्राप्ते उच्यते सिद्धान्तमन्त्रमुदानि अग्निहोत्रम् जुहोति आघारम् आघारयति इत्यादौ अग्निहोत्रशब्दः आघारशब्दश्च समुदाय अनुवादपरौ इति पूर्वपक्षः सिद्धान्तः उच्यते अग्निहोत्रम् जुहोति आघारम् आघारयति इत्यत्र समुदाय अनुवादरूपत्वम् यदि स्वीक्रियते तर्हि दध्ना जुहोति पयसा जुहोति सन्ततम् आधारयति ऋजुमाधारयति ऊर्ध्वमाधारयति इत्यादेः वाक्यस्य
विशिष्ट विधानफलत्वं स्वीकर्तव्यं भवेत्। तर्हि पञ्चमविधिप्रकारः भवति सोमेन यजेत इति वचति। सोमेन यजेत इत्यत्र यथा वा पञ्चमविधिप्रकारः स्वीक्रियते तद्वत् अत्रापि पञ्चमविधिप्रकारः स्वीकर्तव्यः भवति। सोमेन यजेत इत्यत्र सोमविशिष्टया विधानं स्वीक्रियते चेत् पञ्चविधिप्रकारः दधि विशिष्ट होमः दीयते स्वीक्रियते चेत् पञ्चविधिप्रकारः। अष्टौ सिद्धान्ते तावत् तेन होमोपचेतृतीयविधिप्रकारः निर्व्यापारे विद्यन्वय असम्भवेन इति केवलं दधि केवलं सोमः केवलं विधातुं न शक्यते। व्यापारस्य तस्यासे विधातुं शक्यत्वा तर्हि किं कर्तव्यम् इति चेत् दधिविशिष्टहोमाविधिः इति वक्तव्यम् इति पूर्वं होमकर्मकभावनायां अन्वयस्वीक्रियते। होमकर्मकभावना इति तत्र केवलं विधानं नास्ति, होमकर्मिकायाः दधिकरणायाः भावनायाः विधानम् तत्र प्राप्तं ज्ञाये उपस्य प्रमाणान्तरे प्राप्तत्वात् विशिष्टावत् दधि परिपश्यति। विशिष्टसङ्क्रान्तेः स्यात् धातोः अनुवादता इति हि वदन्ति। विशिष्टस्य होमे स्वसतः प्राप्ता होमस्य पूर्वं वाक्यान्तरेण ज्ञातत्वात् इयं विशिष्टः दधि पर्यवस्यति इति विषयः। तर्हि दधिर्यो इत्यत्र दधिकर्मिका होमकर्मिका भावना विधीयते चेत् सर्वत्र भावनेन विधीयते चेत् प्रथमविधिप्रकारः द्वितीयविधिप्रकारः इति वैलक्षण्यं उत्तमस्तरा प्राबल्यं दौर्बल्यविचारः इति तत्र वदति। विशिष्टभावनाभ्यानम् प्रतीतिसिद्धम् नाम प्राथमिकशब्दबोधे सर्वत्र तुल्यम्, तथापि षड्विधिप्रकाराः
उत्तरोत्तरेषां दौर्बल्यस्वीक्रियते कोपस्य अप्राप्तत्वादेव दधिमानस्य दधिवादेन लाभात् अग्निहोत्रस्तुतायावादः वक्तुं न शक्यते. अग्निहोत्रवाक्ये होमेव विधीयते न तत्र होमस्य अनुमदते इति सिद्धान्तः. एवञ्च अग्निहोत्रयोगति तत्र प्रारः आधारम् अपरेति तत्रापि प्रथमपि प्रकारः तत्र पूर्वति अग्निहोत्रयोगति तत्र द्रव्योऽपि उच्यते देवता लक्ष्यते केवल ओमस्तूपम् विधीयते चेत् अनुष्ठानं प्रति अपेक्षितम् शाब्दबोधं प्रति रूपस्य अपेक्षा अग्निहोत्रयोगति अग्निहोत्रेणम् अपेति बोधः स्वीक्रियते. एतादृशबोधपरत्वे एतादृशबोधपरत्वे तत्रज्ञानम् अपेक्षितम् परन्तु रूपज्ञानम् अपेक्षितम् अनुष्ठाने किं रूपं किं द्रव्यं कालादेवता इति चेत् अनुष्ठानं न शक्यते. वाक्यादसम्भवते रूपज्ञानस्य अपेक्षा इति अतश्च विजातीयत्वावच्छिन्नस्य विधाने अवते वाक्यान्तरेण रूपलाभेपि नकारः वाक्यान्तरेण रूपभ्यते चेदपि क्षतिः अस्ति इति इति वाक्यार्थं कर्ममात्रं विधीयते. द्वितीयत्वादयः गुणः दध्यादयश्च गुणः वाक्यान्तरेण लभ्यन्ते चेदपि दोषः अस्ति. पूर्वपक्षे सिद्धान्ते च प्रयोगः अर्थोत्तरवाक्ये समुदायानुवादः स्वीक्रियते इति तस्मिन् पक्षे सर्वेषाम् दध्यायुतमानाम् अप्रयुन्नदेवतात्वम् अग्नेरेव देवता सर्वेषाम् उपमानम् यथावाजापत्यान् पश्यमागमते इत्यत्र प्राजापत्यहोम यागानां सर्वेषामपि प्रजापतिरेव एकादिकम् भवति सकृदिबन्धदेवतात्वे भवति सर्वेषाम् पशूनां पटसङ्गानां सत्येन भवति प्रजापतिरूप एकरीत्या कृत्वा साम्नाये अचिन्द्रो होमस्तु भवति यथा इन्द्ररूपे एकदेवताकत्वं तत्र वर्तते.
சித்தாந்தத்து அக்னிபோத்திரி ஏகம் கர்ம ஜீவாரே ஊர்வமானதாரேதி. அபாவ தர்மணி சித்தாந்தேதாவத் பிராயச்சித்தமேவ. பிரதானரோதேன பிராயச்சித்தகரணம் நாஸ்தி. கலிஜ தோத்யோனாம் புஜ்யதே. பிரதானரோதேன பிரதானசித்தகரணம் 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 நாஸ்தி. கேச்சிஸ்வீகாரீகாரி